हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप दोस्तों अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का वीडियो है चिकित्सा गाइड का नेक्स्ट वीडियो। इसको देखते हैं। हिकअप्स, हिचकी। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन प्रतिवर्ती क्रिया है। हमारे एब्डोमेन में डायाफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने से हमें हिकअप्स मतलब हिचकी आती है। ज़्यादातर केसेस में यह 1, 2 या 3, 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी यह लगातार 1 घंटे 2 घंटा या इससे भी ज़्यादा बार हो सकती है। इसकी कोजिज़ क्या कारण हो सकते हैं इसको, जैसे अल्कोहलिक या अत्यधिक कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन करना, और डाइट अधिक भोजन करना, खाना जल्दी जल्दी खा लेना, स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करना, अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग आदि हो सकते हैं। इसके अलावा कई बार गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल कंडीशन खराब होना, जैसे कॉन्स्टिपेशन, कब्ज होना, ट्यूमर या इन्फेक्शन संक्रमण वगैरह होना, किसी नर्व का डैमेज होना, अथवा कई बार कुछ दवाओं का सेवन भी हिचकी का कारण हो सकता है। इसमें देखते हैं दोस्तों, इसका ट्रीटमेंट क्या है, इलाज। कुछ मिनट की हिचकियाँ स्वयं ठीक हो जाती है, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज़्यादा हो तो इसका उपचार किया जाना चाहिए। इस हेतु घरेलू उपाय किए जा सकते हैं, जैसे सबसे फर्स्ट है ठंडा पानी पीना चाहिए, अथवा ठंडे पानी के गरारे किए जा सकते हैं, या बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी बंद हो जाएगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक एक घूंट लेकर पिया जाना चाहिए। सेकंड है, इसके अलावा गहरी सांस लें और सांसों को थाम कर रखा जाए। मुंह व नाक से सांस बाहर न निकल पाए, इससे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की मात्रा बढ़ जाती है। इसकी वजह से माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है और हिकअप्स बंद हो जाती है। इस क्रिया को 3 से 4 बार दोहराया जा सकता है। थर्ड है, 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और फिर 1 गिलास पानी के घटक जाएं, जिससे वैगस नर्व स्टिमुलेट होती है और हिकअप्स बंद हो जाती है। लेकिन घरेलू उपाय से आराम न हो तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए, जैसे है सिरप है RID के नाम से, एनेस्थेटिक विद एंटासिड सस्पेंशन, अथवा और सिरप है एक सिरप एसिकेन के नाम से आती है। 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार दी जा सकती है। टेबलेट आती है ड्रोटिन DS, ड्रोटावेरिन 80 mg सुबह शाम दी जा सकती है, ताकि हिकस की वजह से पेट में तकलीफ ना हो। इसके अलावा मसल्स रिलैक्सेशन के रूप में टेबलेट लियोफेन मतलब बैक्लोफेन 10 mg सुबह शाम दी जा सकती है। अगर उपर्युक्त उपचार में आराम ना हो तो इंजेक्शन ड्रोटिन 2 ml, ड्रोटावेरिन HCl 40 mg मांसपेशियों में लगाया जा सकता है। इंजेक्शन मेगाटिल के नाम से आता है। क्लोरप्रोमाजिन 50 mg 2 ml मांसपेशियों में लगाया जा सकता है, तथा इसके साथ में एक टेबलेट आती है क्लोजिन मतलब क्लोप्रोमाजिन, सुबह शाम दी जा सकती है। आई होप दोस्तों समझ गए होंगे। थैंक यू।